Hello friends, welcome back to our channel. Do you know that Parents Day is coming very soon and it is on 26th July this year. On this only we have got a beautiful poem. Hope you all like it. तो चलिए देखते हैं। माता पिता के प्यार का दुनिया में कोई मोल नहीं। जिसके पास होती ये दौलत उससे अधिक कोई धनवान नहीं। माँ जन्म देती है बेशक, माँ जन्म देती है बेशक, पर पिता का त्याग भी कम नहीं। उज्जवल करने भविष्य बच्चे का दिन रात मेहनत करते थकता नहीं। ईश्वर का दूसरा रूप है ये, पर ईश्वर से बिल्कुल कम नहीं। माता पिता का सीना फटता, माता पिता का सीना फटता, अगर तकलीफ में हो बच्चा कहीं। प्रेम करुणा ममता का सागर, इस ममता का कोई तोड़ नहीं। जिसके सर पर हो इनकी दुआएं, जिसके सर पर हो इनकी दुआएं, दुख उसे छू सकता नहीं। इनके त्याग और बलिदान का शब्दों में बयां हो सकता नहीं। इनसे ज्यादा इस दुनिया में, इनसे ज्यादा इस दुनिया में प्यार तुम्हें कोई कर सकता नहीं। आओ आभार व्यक्त करें इनका, आओ आभार व्यक्त करें इनका। किंतु पेरेंट्स डे ही पर्याप्त नहीं, पेरेंट्स डे ही पर्याप्त नहीं। जिंदगी छोटी पड़ जाएगी, पर एहसान इनके उतार पाओगे नहीं। हैप्पी पेरेंट्स डे।